उन जैसे 3600 के जो हैं वो मोहम्मद अली जौहर की धूल ज़्यादा कीमती है। लोग ऐसा लिख रहे हैं कि अगर उन लोगों की औकात क्या है जो लिख रहे हैं वो, जी उन लोगों की हैसियत क्या है जो वो लिख रहे हैं। लेकिन आप ये आपको तोड़ना है तो आप जाइए ना, शराब के ठेके तोड़िए आप। मैंने आपको बताया ये चाहते हैं कि हमारे हाथों में हथियार हों, हम एक दूसरे से लड़ें, कि हमारे यूपी के सीएम हो या कोई भी हो, वो मोहम्मद अली जौहर साहब के पैरों की धूल उनसे ज्यादा कीमती है। उत्तर प्रदेश के जहां एक तरफ चुनाव करीब आ रहे हैं, वहीं उत्तर प्रदेश की राजनीति के गलियारों में कुछ अलग हलचलें नजर आ रही है। उसी के बीच एक यूनिवर्सिटी जो है इस राजनीति के भेंट चढ़ती नजर आ रही है। उस यूनिवर्सिटी का नाम आप सभी ने सुना ही होगा। आज उस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय सचिव सुफियान कुरैशी। सुफियान कुरैशी किसी पहचान के मोहताज नहीं। सुफियान जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सुफियान जी, जिस तरीके से भी चुनाव की तैयारी चल रही है, इसी बीच जो एक खबर निकल कर आई है मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी की को बुलडोजर से ढाने की, उसको आप किस तरीके से देखते हैं सरकार के रवैये? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी का जिस शख्सियत के ऊपर नाम रखा गया है जी, मौलाना मोहम्मद अली जौहर साहब, वो इस देश की जंग आज़ादी के एक बहुत बड़े स्वतंत्र सेनानी थे जी। उन्होंने खिलाफत मूवमेंट का आगाज़ किया था। उन्होंने और उनके भाई शौकत अली साहब ने मिलके खिलाफत मूवमेंट की शुरुआत की थी, जिसमें गांधी जी भी शामिल हुए थे। और ये वो वक्त था, 1919 का वक्त था, जब इस मुल्क में आज़ादी की लड़ाई इतनी मजबूत नहीं थी जी। तो उन्होंने एक तहरीक चलाई खिलाफत मूवमेंट, और उसके बाद तमाम नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट जो चला और तमाम तहरीकें जो हैं उसके बाद चली जी। और उनका कद अगर आपको जानना है तो उनका कद ये था कि वो एक ज़माने में कांग्रेस पार्टी के सदर हुआ करते थे जी। और जब वो कांग्रेस पार्टी के सदर थे तो जवाहरलाल नेहरू साहब पंडित जी वो उनके जनरल सेक्रेटरी हुआ करते थे। तो इस खत के नाम के शख्सियत के ऊपर एक यूनिवर्सिटी बनाई गई है। आज इन लोगों ने ये फरमान जारी किया है कि साहब इसको आप बुलडोज कर दो, ज़मींदोज कर दो। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि हमारे यूपी के सीएम हो या कोई भी हो, वो मोहम्मद अली जौहर साहब के पैरों की धूल उनसे ज़्यादा कीमती है। मतलब योगी आदित्यनाथ को कोट कर रहे हैं आप? मैं आदित्यनाथ भिष्ट जी की बात कर रहा हूँ आपसे। अजय सिंह भिष्ट जी। अजय सिंह भिष्ट, जी। शायद वही नाम है उनका। योगी जी कहते हैं लोगों ने जी। आदित्य, क्या नाम है? अजय सिंह भिष्ट। अजय सिंह भिष्ट जी जो हैं वो मौलाना मोहम्मद अली जौहर साहब के पैरों की धूल की से के बराबर भी नहीं है। सुफियान जी, सवाल ये है कि अगर उन जैसे 3600 के जो हैं वो मोहम्मद अली जौहर की धूल ज़्यादा कीमती है उनसे। नहीं, जो वहाँ पर डीएम ने आदेश दिया है, डीएम के आदेश में साफ फरमान ये है कि जो 38 कैंपस हैं उनके नक्शे पास नहीं है, जिसकी वजह से डीएम ने साफ कहा है कि आप इसको 15 दिन के अंदर जो है खाली कर दें, नहीं तो हम बुलडोजर चलाएंगे। देखिए, ऐसी बहुत सी इमारतें हैं इस मुल्क के अंदर, जो जिस डीएम ने ये आदेश दिया है, क्या वो जिस डीएम हाउस में रहता है क्या उनके घर का नक्शा पास है? क्या उत्तर प्रदेश का जो सीएम हाउस है उसका नक्शा पास है? ऐसी बहुत सी इमारतें हैं जिसका नक्शा पास नहीं है। लेकिन आपने टारगेट किया तो वो एक यूनिवर्सिटी को किया। तो एक सवाल ये भी निकल कर आ रहा है, बहुत सारे लोग इस सवाल को लिख भी रहे हैं और सोशल मीडिया पर लोगों ने ये सवाल किए हैं, तो हम आपसे पूछ रहे हैं कि क्या मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी के नाम से तकलीफ है इन लोगों को? नाम से तकलीफ तो हो ही नहीं सकती। जब इतने बड़े वो स्वतंत्रता सेनानी हैं, उन्होंने कुर्बानी दी है, अपनी ज़िंदगी लगाई है इस मुल्क को आज़ाद करने में, तो उनके नाम से आपको कैसे तकलीफ हो सकती है? नहीं, लोग ऐसा लिख रहे हैं कि अगर उन लोगों की औकात क्या है जो लिख रहे हैं वो, जी जी, उन लोगों की हैसियत क्या है जो वो लिख रहे हैं। तो वही कह रहे हैं ना कि भाई जो गिराया जा रहा है कि अगर नाम से तकलीफ है, जिस तरीके से बहुत उनको तकलीफ सिर्फ इस बात की है कि हिंदुस्तान का जो नौजवान है उसके हाथ में कलम ना हो। वो ये चाहते हैं कि उनके सियासी औजार हथियार वो हाथ में ले यहाँ के नौजवान, ताकि उनकी सियासी रोटियां चमक सके। वो ये नहीं चाहते कि यहाँ के नौजवान पढ़ें, इनको तालीम की अहमियत नहीं मालूम है, और ख़ास तौर से ये नहीं चाहते कि मुसलमान पढ़ें, जबकि इनको पहले परेशानी हुआ करती थी मदरसे से। ये तो मॉडर्न एजुकेशन है। आपको क्या तकलीफ है मॉडर्न एजुकेशन से? अगर उस यूनिवर्सिटी से सिर्फ वहाँ पे सिर्फ मुसलमान तो पढ़ते नहीं है, तमाम सभी मजहब के जात के हर तबके के लोग वहाँ पढ़ते हैं और ज़्यादातर गरीब लोग पढ़ते हैं। तो अगर गरीब का बच्चा
डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, तो अपने मुल्क का ही तो नाम रोशन करेगा। जी बिल्कुल। आपको क्या तकलीफ है इससे? लेकिन आप ये आपको तोड़ना है तो आप जाइए ना, शराब के ठेके तोड़िए आप। ऐसी न जाने कितनी इमारतें हैं जहाँ बेहयाई के अड्डे बने हुए हैं, वो तोड़िए आप। आपको यूनिवर्सिटी से क्या तकलीफ है? तो मतलब क्या ये चाहते हैं कि मतलब मुसलमान ना पढ़े देश का, आप ये कह रहे हैं? साहब देखिए, इनका जो ये फरमान है जी, ये मुझे याद दिलाता है उस वक्त का। हमारे मुल्क में एक नालंदा यूनिवर्सिटी हुआ करती थी जी, जो बुद्धिस्ट की यूनिवर्सिटी हुआ करती थी, और कई सालों तक वो हिंदुस्तान का मरकज रहा है इल्म का जी। और हिंदुस्तान की तारीख का वो काला दिन है जब उस यूनिवर्सिटी को जला दिया गया था, और तकरीबन 8 महीने तक वो यूनिवर्सिटी जलाई गई थी। ये चाहते हैं कि जौहर मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी को दूसरी नालंदा यूनिवर्सिटी बना दें। लेकिन आपने कहा कि ये चाहते हैं कि मुसलमानों के हाथ पर खासतौर पर कलम ना आए, लेकिन एक तरफ देश के प्रधानमंत्री का कुछ दिनों पहले आपने एक बयान सुना होगा, तो इन्होंने कहा कि मैं मुसलमानों से मोहब्बत करता हूं और मुसलमानों के बच्चे के एक हाथ में कुरान और दूसरे हाथ में कंप्यूटर देखना चाहता हूं। तो दीजिए ना, तो दीजिए। क्यों आपने ये फरमान जारी करवाया? तो अवैध है ना, कह रहे हैं कि नक्शे से पास नहीं। बहुत सी चीजें अवैध हैं, बहुत सी चीजें अवैध हैं। अगर आप निकालने पे आएंगे ऐसे तो आप कहीं ना कहीं कहेंगे साहब कि हिंदुस्तान का नक्शा ही किसी दिन आप कह देंगे उठा के अवैध है। तो आपको यूनिवर्सिटी मिली तोड़ने के लिए, आपकी बहुत सी और भी चीजें हैं। आप उनको कौन सी कोई क्या 30 माले की बिल्डिंग बनी हुई है वहां पे? क्या 40 माले की बिल्डिंग बनी हुई है वहां पे? क्या तकलीफ है आपको? आपको तकलीफ सिर्फ इसलिए है, इतने दिनों से एक प्रोटेस्ट चल रहा है, नौजवानों का प्रोटेस्ट, जिसे सोनम वांगचू साहब जो है वो लीड कर रहे हैं, जी जी, अनशन पे हैं जी। उनका भी तो कोई जवाब नहीं दे रहा है। कोई नहीं दे रहा। आपको तकलीफ तालीम से, आपको तकलीफ तालीम से, आपको तकलीफ तालीम से। हमारे हाथों में आप ये नहीं चाहते कि हिंदुस्तान के नौजवानों के हाथों में कलम और किताब हो। मैंने आपको बताया, ये चाहते हैं कि हमारे हाथों में हथियार हों, हम एक दूसरे से लड़ें। मजहब की लड़ाई में बांट तो दिया इन्होंने मुल्क को। अच्छा, आजम खान साहब का नाम जो है उस यूनिवर्सिटी के साथ बहुत करीब से जुड़ा हुआ है, और आजम खान साहब की एक वीडियो बहुत वायरल है, आपने भी सुनी होगी, कि ये मुसलमानों को जो है जाहिल और अनपढ़ देखना चाहते हैं। इस तरह का आजम खान साहब का एक स्टेटमेंट था। तो क्या लगता है कि आजम खान साहब को जिस तरीके से बहुत सारे मामलात में उनको जो है ये दोषी बनाकर जेल में रखा गया है, तो आजम खान साहब से उसको जोड़ा जा रहा है? और दूसरी तरफ एक सवाल ये भी है कि अगर सरकार एजुकेशन को बढ़ावा देना चाहती है तो सरकार उसका नाम किसी और स्वतंत्रता सेनानी का नाम पर रखकर उस यूनिवर्सिटी को कंटिन्यू चला सकती है, लेकिन सरकार उसको तोड़ने का आदेश देगी। देखिए, मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी का अगर असली क्रेडिट किसी को जाता है जी, तो वो मोहतरम मरहूम जनाब मुलायम सिंह यादव जी को जाता है जी। मरहूम ने अपने खूने दिल का चिराग जलाकर उस यूनिवर्सिटी को बनाया है, और मोहतरम आजम खान साहब ने अपने खूने जिगर से उसमें रंग भरने का काम किया है। अपना खून, पसीना, मेहनत, अपनी ज़िंदगी, अपना मकसद उस यूनिवर्सिटी को बना लिया। और मरहूम जनाब अजीज़ कुरैशी साहब ने जी, अपनी सियासत को कुर्बान कर दिया, अपना करियर कुर्बान कर दिया, इसलिए क्योंकि मुसलमानों के और तमाम मुल्क के लोगों के हर मज़हब, हर ज़ात के लोगों के हाथों में कलम आए। इसकी तारीख मालूम है आपको? बताइए। अजीज़ कुरैशी साहब 2012 में उत्तराखंड के गवर्नर थे जी, 2014 में वक्त ने करवट ली और बीजेपी हुकूमत जो है वो पावर में आ गई। नरेंद्र मोदी साहब इस मुल्क के प्रधानमंत्री बने, जी, और मुल्क के प्रधानमंत्री बनने के बाद सबसे पहला उन्होंने जो काम किया वो तमाम सूबों के गवर्नरों को हटाने का काम किया। जी। जब इनका कारवां उत्तराखंड तक पहुंचा तो इन्होंने अजीज़ कुरैशी साहब को हटाया नहीं, बल्कि इनको उत्तराखंड के साथ साथ उत्तर प्रदेश का भी गवर्नर बना दिया। जी। वो उनका एक पैगाम था, एक संदेश था, एक हाथ था जो आगे बढ़ा था दोस्ती के लिए कि आप हमारा साथ दें और हमारा साथ दे के आप फिरका परस्ती को आगे बढ़ाएं। अजीज़ कुरैशी साहब गवर्नर बन के पहुंचे उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश के राजभवन पहुंचने के बाद उनके सामने एक ऐसी फाइल आई जो कई सालों से राजभवन के दफ्तर में धूल खा रही थी। वो फाइल पिछले 2 गवर्नर्स रहे थे जो UPA 1 UPA 2 के वक्त, दोनों गवर्नर्स ने उस पर अपना अप्रूवल नहीं दिया था। अजीज़ कुरैशी साहब जब वहाँ पहुँचे, उन्होंने उस फाइल को पढ़ा, तमाम लीगल लोगों से उस पर मशवरा लिया और ये तय किया कि मैं इसको अपना अप्रूवल देने जा रहा हूँ। ये बात किसी तरह जो है वो PMO ऑफिस तक पता चल गई।
पीएमओ ऑफिस से पता जब चली तो होम सेक्रेटरी अनिल गोस्वामी हुआ करते थे उस वक्त जी। तो अनिल गोस्वामी होम सेक्रेटरी की हैसियत से उन्होंने फ़ोन किया गवर्नर साहब को। मैं उस ऑफिस में ही बैठा था जब फ़ोन आया था जी। उनके साथ, और उन्होंने कहा साहब कि आप ये काम जो है मोहम्मद अली जौहर का, ये आप ना करें। अगर आप ये बीजेपी वाले ये जो सरकार है ये नहीं चाहती कि आप ये काम करें, और अगर आप ये काम नहीं करते हैं तो हम आपका टर्म जब ख़त्म हो जाएगा तो आपको हम दोबारा गवर्नर रिपीट कर देंगे और आगे चल के आपको इस मुल्क का वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट बना देंगे जी। मैं वहीं उस कमरे में बैठा था और मेरे लिए जो उन्होंने बात बोली, मेरे लिए वो इबरत का मकाम बनी। आगे जाके उन्होंने जवाब दिया कि मैं एक बहुत ही सेकुलर इंसान हूँ और मुझे इस बात को कहने में फ़ख्र होता है कि मैं मुसलमान हूँ। सेकुलर इंसान इसलिए हूँ क्योंकि जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी से मैंने अपना पहला चुनाव लड़ा था सन 72 में जी। मध्य प्रदेश में एक जगह है सीहोर जी। वहाँ की जो आबादी है वो आज अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे जो मुस्लिम आबादी है वो शायद आज होगी 8 से 10%, 10-12% ऐसी ही होगी जी जी। तब तो और कम होगी। तो मैं वहाँ से अपना पहला चुनाव जीता था। तो मैंने अपनी ज़िंदगी में जितने काम मुसलमानों के किए हैं उससे कई ज़्यादा काम मैंने हिंदुओं के किए हैं। जितने ज़्यादा दोस्त मेरे मुसलमान हैं उससे कई ज़्यादा दोस्त मेरे हिंदू हैं। और मैं गुनहगार मुसलमान भी हूँ। गुनहगार मुसलमान इसलिए हूँ क्योंकि बहुत पाबंदी से नमाज रोज़ा नहीं करता, मेरी सेहत मुझे इजाज़त नहीं देती। लेकिन ये अलविदा जुमे का महीना चल रहा है और परसों अलविदा जुमा है, रमज़ान का महीना चल रहा है और परसों अलविदा जुमे का दिन है जो हमारे यहाँ बड़ा मुबारक होता है। मैं जुमे का रोज़ा रखूँगा, नमाज़ पढ़ूँगा और ज़ोहर की नमाज़ अदा करने के बाद मैं उस फाइल पे दस्तखत करूँगा। अपने आकाओं से कह दो अगर उससे पहले तुम मुझे निकाल सकते हो तो निकाल दो, मैं ये काम करने चाह रहा हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह ये काम इसी तरह से हुआ और इस यूनिवर्सिटी को अप्रूवल मिला। मैं समझता हूँ कि उस यूनिवर्सिटी के अंदर आज मरहूम अजीज़ कुरैशी साहब की जब रूह आती होगी और देखती होगी, अगर ऐसा कुछ है जी जी। कुछ ऐसा होता होगा और अगर उनकी रूह आती होगी मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी में तो उनको बड़ा फ़ख्र होता होगा जी। जब वो तालिब इल्मों को देखते होंगे पढ़ते हुए कि उन्होंने अपने आखिरी वक्त में कैसा फ़ैसला किया जी। एक आखिरी सवाल होगा आपसे कि मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी को लेकर मौजूदा सरकार, डबल इंजन की सरकार को क्या संदेश देना चाहेंगे, क्योंकि बिल्डिंग गिराने की प्लानिंग कर चुके हैं कि पीला पंजा चलाएंगे। डीएम साहब का आदेश है कि 15 दिन में खुद खाली कर लो, अतिक्रमण हटा लो, ऐसा डीएम साहब ने कहा है, नहीं तो हम हटा देंगे। क्या संदेश देना चाहेंगे? देखिए, हमारा पैगाम बिल्कुल साफ है। हम मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी की जो इमारत है उसे हम ईंट और पत्थर की इमारत नहीं समझते जी। ये हमारा सियासी मसला है, ये हमारा समाजी मसला है, ये हमारे तालीम से जुड़ा हुआ हमारे नौजवानों के मुस्तकबिल का मसला है। हम इसकी कानूनी लड़ाई लड़ेंगे, हम इसके लिए एहतजाज करेंगे। और अगर आप बुलडोज़र चलाने की बात करते हैं तो हम इसके लिए अगर मुझे अपनी जान की कुर्बानी भी देनी पड़ी तो मैं दूंगा। इस यूनिवर्सिटी पे बुलडोज़र नहीं चलने दूंगा। एक बात मैं और कहना चाहता हूँ, बतलाना चाहता हूँ हुकूमतों को कि माँ सरस्वती जो होती हैं वो ज्ञान की देवी होती हैं, और अगर वो ज्ञान की देवी हैं तो वैसे ही एक विश्वविद्यालय जो होता है वो ज्ञान का मंदिर होता है। अगर आप लोग अपने आप को सनातनी कहते हैं, अगर आप सनातनी कहते हैं तो आपको ज्ञान के मंदिर की हिफाजत करना चाहिए, आपको अपने धर्म का पालन करना चाहिए। अगर आपने इसकी हिफाजत नहीं की तो आने वाली नस्लें आपको एक ऐसे कटघरे में खड़ा करेंगी जहां से आपको कभी माफ़ीनामा नहीं मिल पाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया सुफियान कुरैशी जी बात करने के लिए। तो सुफियान कुरैशी जी हमारे साथ थे और तमाम सवालों के बेबाकी से जवाब दिए। सुफियान कुरैशी का साफ कहना है कि यूनिवर्सिटी जो है ये एक एजुकेशन का मंदिर है, और वो ये कह सकते हैं कि एजुकेशन को बचाने के लिए मैं समझता हूँ कि देश के हर उस व्यक्ति को लड़ाई लड़नी चाहिए जो इस देश का नागरिक है, जो अपने आप को इस देश का बाशिंदा कहता है। उसको बेबाकी से लड़ने की ज़रूरत है और उस बुलडोज़र का सामना करना है, क्योंकि वो एक मिशन है देश के लिए। वो एक ऐसा मिशन है जिसने देश को तरक्की देनी है। उसमें सिर्फ मुसलमानों के बच्चे नहीं पढ़ेंगे, उसमें तमाम समाज के बच्चे पढ़ेंगे, और वो तमाम बच्चे जो बड़ी बड़ी फीसें देकर बड़े बड़े कॉलेजेस में नहीं पढ़ सकते हैं वो यूनिवर्सिटी में पढ़ेंगे। इसलिए वो यूनिवर्सिटी बनाई गई थी। तो आप पूरी वीडियो देखकर क्या कुछ सोचते हैं कि अपना राय ज़रूर दीजिएगा। फिर मिलेंगे इस वीडियो के साथ, देखते रहिए।